things are changing very fast and 2024 aane mein less than 100 days bache hain. So I think if you're watching this video, you want to know what is going to happen for software engineers and kya ye field jitni glorious thi utni glorious aage rehne wali hai. So we will be talking about a lot of things in this video. We'll be talking about the future of software engineering. Plus there are a lot of myths jo software engineers and software engineering ke around hote hain. Un sab ke bare mein baat karne wale hain. And there are a lot of things which are going to change, jinke bare mein bhi baat karenge. And what will software engineers do in the future? Like next year, kya hi bata sakte, zyada future ka nahi bata sakte. And how things are changing. We will be talking about all this in this video. Let's get started. Hi guys, I'm Nishant Chahar. Welcome back to the channel. Aaj ki video mein hum baat karne wale hain what will software engineers do in 2024. Pehle kuch myths ki baat kar lete hain. Number one myth is ki AI is here and AI is going to take over your job. Kitna zyada true hai ye, kitna zyada false hai. So working as a software engineer at Microsoft, there are a lot of changes that has happened in the last 1 year. Pehle itna zyada AI wagera nahi hota tha, itna zyada AI tools use nahi karte the. But we have started using AI tools in our day-to-day development also. Bahut sare AI tools jo Microsoft ne market mein release kare hain, pehle wo humne use kare the, and we have been using a lot more which is not yet in the market, and there are a lot of things which are going to change. Bahut sare tools to aa chuke hain. GitHub Copilot chat is also out there in public beta. So ye sare tools bahut zyada aapke jo development cycle hai usko easy bana dete hain. Aapko koi function samajh nahi aa raha hai, kaise call hota hai, usme kya parameters chahiye, kya uska output hai, kaise sab kuch chal raha hai, you can just select that code, you can ask the copilot in your VS code itself, and wahin pe aapko bata dega ki kaise sari cheeze work kar rahi hain. Pehle aapko wo cheez samajhne ke liye pure code ko go through करना पड़ता था, वो कहां से कॉल हो रहा है, कहां पे उसकी कॉल जा रही है, सब चीजें देखनी पड़ती थी. But that can be done in just few clicks now. So बहुत सारा काम ना सिंप्लीफाई होने वाला है, बहुत सारी चीजें सिंप्लीफाई होने वाली हैं. And AI is gonna help you become a better software engineer. AI आपकी जॉब रिप्लेस नहीं करने वाला है, AI यूज करने वाले लोग आपकी जॉब जरूर रिप्लेस कर सकते हैं. सेकेंड मिथ जो मैंने बहुत ज्यादा सुना है, लोगों को लगता है लाइक ऑल द सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स इन कॉर्पोरेट जॉब्स वर्क फॉर 12 to 14 आवर्स. इन सम केसेस इट्स ट्रू. I have friends in Amazon, I have friends in XYZ companies जो 14-14 घंटे भी काम करते हैं, जो वीकेंड्स पे भी काम कर रहे होते हैं, बट इट्स नॉट वो पूरे साल चल रहा होता है. फ्लिपकार्ट में इफ देर इज अ सेल कमिंग, अमेजोन में इफ देर इज अ सेल कमिंग जिसपे बहुत ज्यादा ट्रैफिक आने वाला है, बहुत सारी सर्विसेज पड़ सकती हैं, बहुत सारे लोग आ सकते हैं प्लेटफॉर्म पे, देन यू माइट हैव टू बी ऑन कॉल, यू माइट हैव टू वर्क ऑन वीकेंड्स. बट या इट्स नॉट कि हर रोज ही ऐसा हो रहा है, हर रोज ही आपको 12-14 घंटे काम करना पड़ रहा है. कुछ टीम्स में, कुछ कंपनीज में हो सकता है. But if that's the case with you, I think you need to switch. But 8 to 10 hours is normal for any software engineering job. 8 से 10 घंटे आपको काम करना पड़ता है, including reading your emails, including meetings and including everything. And yeah, 9 to 5 बोलते हैं, but थोड़ा ऊपर नीचे होता है. कई बार there are days when you don't even work for like 2-3 hours, more than 2-3 hours. And मेरे दोस्त Amazon में भी हैं, वहाँ पे भी ऐसी teams हैं जहाँ पे लोग 2-3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे ज़्यादा दिन में काम नहीं करते. But once in a year, like एक पूरे महीने, 2-1.5 महीने के लिए they have to work like 14 hours a day. So बहुत सारी चीज़ें होती हैं, it's very dynamic and you can't like say for all कि ये चीज़ें सब जगह होती हैं. प्लस थिंग्स आर डिफरेंट फॉर सर्विस बेस्ड वर्सेज प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज. प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में बहुत सारे वर्क लाइफ बैलेंस को प्रमोट किया जाता है, सर्विस बेस्ड में फिर भी देर इज दैट मैनेजर बॉस वाला थिंग, बॉस आपको कुछ टास्क देगा और आपको करना ही पड़ेगा टाइप्स. बट प्रोडक्ट बेस्ड में इतना ज़्यादा नहीं होता, मैनेजर आर जनरली योर फ्रेंड्स, यू कैन टॉक टू देम, यू कैन आज कि भाई मेरे को ये वाला काम नहीं करना है, बट इफ देर इज बिजनेस रिक्वायरमेंट तो करना पड़ सकता है, ऐसा नहीं बस जाकर लड़ने लग गए. बट या यू कैन टॉक टू देम कि आई एम मोर इंक्लाइन टुवर्ड्स दिस टाइप ऑफ वर्क, आई लाइक डूइंग दिस टाइप ऑफ वर्क मोर, सो इफ समथिंग कम्स अप दे विल गिव यू दैट. सर्विस बेस्ड में जनरली ऐसा नहीं होता जितना मैंने सुना. थर्ड एक मिथ है यार, SDEs आर नर्ड्स, कि बस ये पूरे टाइम कोड करते रहते हैं, लैपटॉप के सामने बैठे रहते हैं, इसके अलावा इनको कुछ नहीं आता है, ना खेलते हैं, कूदते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं, ठीक है, कोई स्किल नहीं होता इनके पास. काफ़ी हद तक ये ट्रू भी है, बट इट्स नॉट टोटली ट्रू. पीपल लाइक आई मेट अ लॉट ऑफ पीपल इन द लास्ट 2 ईयर्स, एंड एवरी वन हैज सम हॉबी जो वो परस्यू करते हैं साथ साथ. पीपल लाइक ट्रैवलिंग, पीपल लाइक सिंगिंग, पीपल लाइक प्लेइंग एन इंस्ट्रूमेंट, दे लाइक प्लेइंग क्रिकेट, फुटबॉल, एंड बहुत सारी चीज़ें होती हैं. वीकेंड्स आपके फ्री होते हैं जनरली, सो यू कैन फॉलो एनी ऑफ योर पैशंस जो आप स्कूल कॉलेज में नहीं कर पाए. मेरे दोस्त को एको क्रिकेट खेलना बहुत ज़्यादा पसंद है, दे प्ले क्रिकेट लाइक ऑन एवरी वीकेंड, ठीक है, आपको फील्ड वगैरह मिल जाते हैं, ग्राउंड बहुत सारे होते हैं. कुछ लोगों को फुटबॉल खेलना पसंद है, वो फुटबॉल खेलते हैं, कुछ लोगों को बॉक्सिंग करना पसंद है, वो करते हैं, एंड देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स विच यू कैन डू एंड यू गेट टाइम फॉर दैट. मतलब अपने वीकेंड्स पे टाइम निकाल सकते हो. आई लाइक मेकिंग वीडियोज, आई डू दैट, ठीक है, आई लाइक ट्रैवलिंग, आई डू दैट. मेरे को और कुछ भी करने का मन करता है तो मेरे पास टाइम निकाल सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ. सो इट्स नॉट ऑलवेज कि यार पूरे नर्ड्स ही होते हैं, इनको कुछ नहीं होता, आता है, आता है, बुद्धू नहीं होते, करते हैं, फैशन सेंस भी होती है, ठीक है, बात करना भी आता है, सब कुछ आता है,
But it's not, majority cases में नहीं होता है. People mostly just love working on their computers. They just love their laptops. But it's something which you can't generalize. मैंने जितने भी लोगों से मैं मिला हूँ, everyone has life outside their work. If someone doesn't have a life outside work, then there is a probability कि वो nerd हो. But अगर if someone has a life outside work, then नहीं होता generally. So this is also a myth. अब next जो चीज़ें, तो कुछ दो तीन myths हो गए जो मैं काफ़ी time से सुन रहा था. अब next कुछ चीज़ें हैं जो change होने वाली हैं, जो change हो रही हैं in the coming times. जैसे first मैंने बात करी, AI आपकी job ले लेगा, right? So I'll tell you again कि AI will assist you doing the work and AI is not gonna take your job. आपके काम को आसान बना देगा. AI is gonna be your co-pilot. Microsoft is pushing it a lot कि AI आपका co-pilot होगा. अगर आपको कोई काम करने में 6 घंटे लग रहे हैं, try using AI. You might be able to do that in 2 hours. Reduce कर देगा आपका work pressure. और काम मिल सकता है obviously. अगर जल्दी काम कर रहे हो तो और काम भी मिल सकता है. But in general चीज़ें डेवलप करना फास्ट हो जाएगा. There are so many AI tools out there. अभी मैंने एक डिवाइस के फाउंडर के साथ वीडियो बनाई थी एंड हाउ ही टोल्ड मी दैट जो काम पहले कंपनीज 6 महीने में करती थी, दे आर एबल टू डू दैट इन 2 मंथ्स. सो वो AI को यूज़ करके पीपल कैन बिल्ड फ्लटर ऐप्स, पीपल कैन बिल्ड रिएक्ट ऐप्स एंड दैट टू वेरी फास्ट. सो थिंग्स आर चेंजिंग एंड चेंजिंग फॉर गुड. अब इसमें एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको. जब C++, Python ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस नहीं आई थी, लोग असेंबली लैंग्वेजेस में कोड लिखते थे. उसको कोड करने में बहुत दिन हफ्ते लग जाते थे. बट व्हेन दीज लैंग्वेजेस केम, सो पीपल एक्वायर्ड अ न्यू स्किल. जो लोग पहले वो करते थे, उन्होंने इन लैंग्वेजेस में कोड करना स्टार्ट किया. चीज़ें आसान हो गई. अब कंपाइल करने में, कोड लिखने में उतना कंपेरेटिवली ज़्यादा टाइम नहीं लगता था मशीन लैंग्वेज में, असेंबली लैंग्वेज में जब कोड लिखते थे. उसके बाद जब पाइथन आई, जावास्क्रिप्ट टाइप, थिंग्स बिकेम इवन फास्टर. तो दिस इज अनदर वेव इन विच यू विल हैव टू गेट स्किल, यू विल हैव टू लर्न दीज थिंग्स एंड यू विल हैव टू स्टार्ट यूजिंग दीज थिंग्स इन योर डेली लाइफ एंड आपका काम आसान हो जाएगा. 10 साल बाद कोई नहीं बोलेगा कि यार अब ये वाला जो कोड है इसको जल्दी से लिख दो, बस आपको अच्छा सा प्रॉम्प्ट लिखना होगा और आपका काम हो जाएगा. बट इट विल बी अ असिस्टेंट फॉर यू. Try making it an assistant, your work will be much faster. Next is यार, work from office is coming back. People are pushing to come back to office and start working. Remote work का concept थोड़ा थोड़ा कम होता मेरे को दिख रहा है and that is for a lot of companies. Amazon ने 100% बोल दिया है कि 3 दिन तो office आना ही आना है, ठीक है, you can't work from home. एंड इसके साथ साथ और कंपनीज भी फोर्स एनफोर्स कर रही हैं. माइक्रोसॉफ्ट डिड दैट, देवर लाइक 50% तो आपको आना ही है. इफ़ यू हैव सम एक्सेप्शन या इफ यू हैव सम प्रॉब्लम, यू कैन टॉक टू योर मैनेजर एंड आप ज़्यादा वर्क फ्रॉम होम ले सकते हो. बट 50% पहले हो चुका था. एंड सिमिलरली और बहुत सारी कंपनीज में भी, स्टार्टअप्स में भी, एवरी वन इज लाइक कि कम टू ऑफिस, स्टार्ट वर्किंग हेयर, कनेक्ट विद पीपल एंड स्टार्ट डूइंग वर्क फ्रॉम ऑफिस. एंड ये चीज़ चेंज होती जा रही है. पहले इतना ज़्यादा नहीं था एंड पीपल वर डूइंग रिमोट वर्क, साथ साथ काफ़ी सारी चीज़ें और कर लेते थे. वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता जाएगा. सो यू विल हैव टू गो टू ऑफिस, यू कॉन्ट जस्ट सेट एट होम एंड कोड. देर आर रिमोट जॉब्स आउट देर, बट जो वो वाले रिमोट जॉब्स हैं उनका नंबर बहुत ज़्यादा लिमिटेड है. वो मिलना थोड़ा डिफिकल्ट है. इफ यू गेट दैट देन टोटली अमेजिंग, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया. बट ज़्यादातर लोगों को नहीं मिल पाएंगी वो. सो आई वुड रिकमेंड कि ये भी चीज़ एक बार ध्यान रखना वेन यू आर अप्लाइंग फॉर कंपनीज, वेन यू आर अप्लाइंग फॉर जॉब. डू चेक आउट इफ दे अलाउ वर्क फ्रॉम होम और नॉट, बिकॉज जनरली मोस्ट ऑफ द कंपनीज आर नॉट डूइंग इट. सैमसंग तो पहले ही वर्क फ्रॉम होम अलाउ नहीं करती थी, अब भी नहीं करती है. काफ़ी कम डेज आप ले सकते हो. वॉलमार्ट ने फिक्स कर दिया है कि 2-3 दिन तो आपको आना ही है. हर कंपनी ने फिक्स कर दिया. सो इफ यू आर लिविंग इन योर होम टाउन, यू विल हैव टू रिलोकेट टू दीज सिटीज. यू विल हैव टू रिलोकेट टू बैंगलोर, हैदराबाद, गुड़गांव या फिर XYZ, बॉम्बे, राइट? सो वहाँ जाके आपको काम करना पड़ेगा. सो दिस इज रियलिटी नाउ. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यार, कोडिंग इंटरव्यूज माइट चेंज इन द नेक्स्ट 2-3 ईयर्स. DSA लास्ट 10-11 साल से चल रहा है. 10-11 साल से इंटरव्यूज में वही चीज़ें पूछी जा रही हैं. पीपल हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम दैट एंड पीपल आर एबल टू सॉल्व इवन डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स नाउ, बिकॉज पुराने प्रॉब्लम्स पे वो अपने आप को ट्रेन कर चुके हैं. तो नई प्रॉब्लम्स आते हैं तो सॉल्व कर पाते हैं. सो कंपनीज माइट कम विद अ डिफरेंट लाइक सेट ऑफ इंटरव्यूज जिसमें आपको कुछ और चीज़ करनी पड़ सकती है. सो आई वुड रिकमेंड स्टार्ट लर्निंग द आर्ट ऑफ लर्निंग. सीखो कि चीज़ें सीखनी कैसे हैं, हाउ यू कैन गेट बेटर इन दैट. जब आप ये वाला स्किल सीख जाओगे ना, कैसे नई नई चीज़ें आप सीख सकते हो, कैसे नई नई चीज़ें आप कर सकते हो, सो एवरीथिंग विल बी मच ईजियर.
AI को यूज करना जरूर से शुरू कर दो, मतलब 110%। कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, DSA, ये सब फंडामेंटल्स हमेशा इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये फंडामेंटली आपको स्ट्रांग होना ही है। हो सकता है इंटरव्यूज में इनकी वेटेज 90% से 70% या 60% हो जाए, बट स्टिल ये पूछे जरूर जाएंगे आप लोगों से। सो यू विल हैव टू लर्न ऑल दैट। ऑल्सो इफ यू वांट टू लर्न DSA हाई लेवल और लो लेवल डिजाइन, यू कैन डेफिनेटली चेक आउट algoprep.in। इसमें वी हैव करंटली टू कोर्सेज, वन इज SG इंटरव्यू प्रेप, जिसमें वी आर टीचिंग यू DSA बेसिक जावा से लेके, वी विल बी टीचिंग यू टिल DP ग्राफ, एंड दूसरा इज सिस्टम डिजाइन प्रेप, विच इज taught by Abhishek, who's a Google engineering manager who has like 9 to 10 years of experience, and उन्होंने Walmart, Flipkart, Google and अपने खुद के startup पे भी काम किया हुआ है, so he has a lot of industry experience as well, and he'll be teaching HLD and LLD both, so वो भी definitely जाके check out कर लेना, link आपको description में मिल जाएगा। If you want to learn, you can definitely join the batches, they are currently running। इसके साथ साथ आपको थोड़ा बहुत development सीखना भी important है। I would not say कि DSA करने से आपकी job लग जाएगी, you will need to make projects, you will need to learn development as well। इसके ऊपर proper अभी एक roadmap बनाया था मैंने थोड़े दिन पहले एक video में, जिसमें मैंने आपको 10-step process बताया था to get hired and get a job fast, you can definitely watch that, उससे आपको और ज़्यादा idea लग जाएगा। But yeah, these are the myths, these are the things which are gonna change. Okay, start learning things. रटना छोड़ दो, चीज़ें रटना, जितना ज़्यादा रटोगे उतना ज़्यादा मुश्किल होगा बाद में नई चीज़ें सीखना। Fundamentals पे ध्यान दो, ठीक है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, इसके अलावा OS, DBMS, ये वाली सारी चीज़ें यूज़ होंगी, हर बार यूज़ होती हैं। डोंट स्किप ऑल दीज टॉपिक्स, जब भी इंटरव्यूज के लिए मत पढ़ो, एक्चुअली पढ़ो इन्हें, ताकि आपको समझ आए ये सारी चीज़ें। एंड या डू लेट मी नो वट टाइप ऑफ वीडियोज यू वॉन्ट ऑन दिस चैनल, एंड आई विल हेल्प यू जितना मैं कर सकता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो डू लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब टू द चैनल, एंड डू कमेंट क्या चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, एंड आई सी यू इन द नेक्स्ट वन।